क्या तुम्हें अंदाजा भी है तुमने अभी जो कहा उसका मतलब क्या है? फ्यूचर में क्या होगा ये सोचकर अभी ब्रेकअप करना चाहते हो? कैसी बेवकूफी कर रहे हो? तुम जो सोच रहे हो वो गलत है। कैसे गलत है? हाँ, मैं जो कह रहा हूँ तुम समझ नहीं पा रही हो, तुम्हारी बात मेरे पल्ले नहीं पड़ रही है, तो आगे क्यों बढ़े? माना इससे तकलीफ होगी, शायद कुछ दिन, कुछ महीने या कुछ साल, और वक्त के साथ अकेले रहना सीख लेंगे। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो सूर्या। हमें शादी तभी करनी चाहिए जब एक दूसरे के बिना ना रह सके।